मेरा नाम है समीर अहमद और आप देख रहे हैं स्मार्ट वेज यूट्यूब चैनल। दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि आप अपने होम अप्लाइंसेस को वॉइस के थ्रू कंट्रोल करें या फिर उनको वाईफाई के थ्रू अपने मोबाइल के ज़रिए कंट्रोल करें? तो स्मार्ट वेज ब्रांड लेके हाज़िर हुआ है एक ऐसी प्रोडक्ट जिससे आपकी ये सारी ख्वाहिशात पूरी हो सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ स्मार्ट वाईफाई प्लग की, जो स्मार्ट वेज ब्रांड ने न्यू प्रोडक्ट लॉन्च की है। बहुत ही एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट है ये स्मार्ट वाईफाई प्लग। स्मार्ट वेज सिक्योरिटीज़ ब्रांड ने ये बहुत ही एक ज़बरदस्त प्रोडक्ट तैयार की है। जी हाँ दोस्तों, तो आइए हम इसके फ़ीचर्स की बात करते हैं। यहाँ पे हम इसके बॉक्स के ऊपर देखें तो वाईफाई कनेक्शन के थ्रू ये कनेक्ट होता है। ऐप कंट्रोल मतलब आप इसको अपने मोबाइल पर ऐप से कंट्रोल कर सकते हैं। वॉइस कंट्रोल, जी हाँ दोस्तों, वॉइस कंट्रोल की अगर हम बात करें तो ये अमेज़ॉन अलेक्सा और गूगल डिवाइसेस, गूगल होम के साथ, ये गूगल असिस्टेंट के साथ ये वर्क करता है। सबसे इम्पॉर्टेंट फ़ीचर इसका और सबसे बेहतर एनर्जी मॉनिटरिंग। जी हाँ दोस्तों, एनर्जी मॉनिटरिंग क्या है ये मैं आपको बताता चलूँ तो आप अपने इस पर आपने कोई भी अगर चीज़ चला रहे हैं आप, वो कितने किलोवाट का लोड ले रही है, उसने कितने यूनिट्स कंज्यूम किए हैं, ये सब कुछ आपको साथ ही साथ बताता रहेगा। तो ये स्पेशल एसी के लिए प्लग है, 16 एम्पेयर का ये प्लग है। तो 3000 वाट तक ये जो है ना लोड बर्दाश्त कर सकता है। स्पेशली ये एयर कंडीशनर के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसका बारकोड हमें दिया गया है। यहाँ पे बारकोड स्कैन करके हम इसको गूगल प्ले स्टोर और आईफोन पर ऐप स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। चलें जी, आए हम अब बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं हमें क्या मिलता है। जी हाँ दोस्तों, बॉक्स ओपन करते ही हमें एक मैनुअल देखने को मिलता है। ये इसका मैनुअल है, यूज़र मैनुअल। इसके ऊपर सारी इंस्ट्रक्शन दी गई हैं कि इसको कॉन्फ़िगर कैसे करना है। ठीक है, तो इसको हम रखते हैं साइड पे और देखते हैं हमें क्या मिलता है। जी हाँ, तो ये है जी हमारा मेन प्लग। ये मेन प्लग है हमारा, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये प्लग है। ये इसका ऑन ऑफ बटन है। यहाँ पे भी बारकोड बना हुआ है इसको स्कैन करके कनेक्ट करने के लिए। ये काफ़ी हैवी किस्म का प्लग है। स्पेशल ये 1.5 टन का जो एसी है आपका घर में, उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको कनेक्ट करने का तरीका भी बहुत आसान है, वो भी मैं वीडियो में आपको साथ ही साथ बताऊंगा। ये है जी हमारा प्लग, काफ़ी ज़बरदस्त किस्म का ये प्लग है। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ तो ये यहाँ पे इसकी एक LED होती है जिसमें एक रेड लाइट होती है और एक ब्लू लाइट होती है। ठीक है, जो आपको कनेक्ट करने में हेल्प करती है। ये इसका ऑन ऑफ बटन है। ठीक है जी, मैक्स लोड 16 एम्पेयर, 3000 वाट तक ये जो है ना लोड बर्दाश्त कर सकता है। जी हाँ, तो ये है जी हमारा प्लग। आइए अब हम इसको कनेक्ट करके देखते हैं कि इसको कनेक्ट कैसे करना है, कॉन्फ़िगर कैसे करना है, मोबाइल पर इसको कैसे कनेक्ट करते हैं, इसका तरीका अब मैं आपको बताता हूँ। जी हाँ, तो गाइस ये है जी हमारा स्मार्ट प्लग। अब इसको हम यहाँ पे फिट करते हैं सॉकेट में। फिट करने के बाद बटन को प्रेस करेंगे ऊपर से, ये रेड लाइट ऑन होगी। अब हम इसकी ऐप को डाउनलोड करते हैं। ऐप को डाउनलोड करने के लिए हम गूगल प्ले स्टोर को ओपन करेंगे। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ से स्मार्ट
स्मार्ट लाइफ, ये मेरे पास स्मार्ट लाइफ ऐप शो हो रही है। ये जी ऐप है, ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड की हुई है। इसको आप यहाँ से ओपन कर लें डाउनलोड करके। उसके बाद यहाँ पे ऊपर आप बैटरी के नीचे अपने देखें तो एक प्लस का आइकॉन शो हो रहा होगा। प्लस के आइकॉन को प्रेस करें, ऐड डिवाइस पर क्लिक करें। ऐड डिवाइस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख रहे हैं तो आपको शो हो रहा होगा इलेक्ट्रिकल वाले ऑप्शन में प्लग ब्लूटूथ प्लस वाईफाई, इसको आप प्रेस करें। तो ये अब आपको बता रहे हैं कि रीसेट डिवाइस कैसे करनी है। ठीक है, तो ये कह रहा है कन्फर्म द इंडिकेटर इज़ ब्लिंकिंग। तो इंडिकेटर हमारा ब्लिंक नहीं कर रहा, उसके लिए हम डिवाइस को रीसेट करेंगे। रीसेट करने के लिए बटन को प्रेस करेंगे 10 सेकंड के लिए। जी हाँ, तो ये हमारी डिवाइस रीसेट हो चुकी है। अब ये देखें जी, ये अब इंडिकेटर ब्लिंक कर रहा है। यहाँ से हम इसको कंफर्म करेंगे। इसके बाद ये यहाँ से आपको वाईफाई का पासवर्ड मांगेगा। आपका मोबाइल जिस वाईफाई से कनेक्ट है वहाँ से आपने अपना वाईफाई का वही पासवर्ड लगाना है। वाईफाई का पासवर्ड लगाने के बाद नेक्स्ट पर प्रेस करें। तो ये यहाँ पे अब कनेक्टिंग कर रहा है डिवाइस को। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। हाँ तो गाइज़ कुछ ही सेकंड्स में इसने ये शो कर दिया है कि एयर कंडीशनर प्लग जो है ना ये शो हो रहा है। ये मैंने पहले ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ था, इसलिए ये नेम शो कर रहा है। यहाँ से प्लस के आइकन को प्रेस करें। उसके बाद ये जो पेंसिल का आप आइकन देख रहे हैं, यहाँ से आप इसका नेम वगैरह चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने इसको एयर कंडीशनर के लिए यूज़ करना है, इसलिए मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगा और डन पर क्लिक कर दूँगा। जी हमारा कॉन्फ़िगर हो चुका है, मोबाइल में ऐड हो चुका है। यहाँ से हम इसको अगर ऑन या ऑफ़ करें तो रेड लाइट जो है वो वर्क करेगी। ये ऑफ़ हो गई, ये ऑन हो गई। आए जी, अब हम एसी के ऊपर लगाकर आपको चेक करवाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये यहाँ से हम इसको एसी के साथ अपने कनेक्ट करते हैं। इसको एक्यूरेट करने के लिए हमने इसके साथ डिजिटल मीटर भी लगाया ताकि हम इसको सही से एक्यूरेट कर सकें। ठीक है, अभी मैंने इसको लगाया तो ये अभी ऑफलाइन से ऑनलाइन शो हो गया। ठीक है, एयर कंडीशनर प्लग। अब यहाँ से हम इसको चेक करते हैं कि जो फीचर्स हमें दिए गए हैं इसमें क्या वो बिल्कुल ठीक एक्यूरेट करते हैं। तो सबसे पहले इसकी पावर की यहाँ बात आ जाती है, पावर ऑन ऑफ। ठीक है, तो यहाँ से हम इसकी पावर को ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो हमें टाइमर का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। टाइमर पर हम इसको सेट कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड पर क्लिक करें तो जो भी टाइम आपने सेट करना है, शेड्यूल सेट करना है, आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डेज भी सारे मिल जाते हैं 1 वीक पे। तो यहाँ से मैं सबको क्लिक कर देता हूँ, रिपीट कर हो। फिर एक नोटिफिकेशन, ये डिवाइस कब ऑन हो या ऑफ़ हो इसका नोटिफिकेशन भी आपको मिले। उसके बाद पावर ऑन हो या ऑफ़ हो ये भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से डन करके इसको सेव कर लेते हैं। तो ये टाइमर इसका सेट हो गया। अब यहाँ से आप जितने मर्ज़ी टाइमर सेट कर सकते हैं। उसके बाद काउंटडाउन, ये एक ऑप्शन हमें मिलता है इसमें। काउंटडाउन आप जितने घंटे या मिनट्स इसको चलाना चाहते हैं उसके बाद ये ऑटोमेटिक ऑफ़ हो जाए, यहाँ से आप सेट कर सकते हैं इसको। ठीक है, यहाँ से मैं इसको 3 या 4 मिनट पे सेट कर देता हूँ। तो ये डिवाइस विल बी ऑफ इन 5 मिनट्स। तो ये 5 मिनट में ख़ुद भी ऑफ़ हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ से जो इसका मेन फीचर है, जो सबसे बेहतर फीचर है उसकी हम बात करें वो है इलेक्ट्रिक फीचर। तो यहाँ से अब आप अपनी जो इलेक्ट्रिसिटी जितनी भी कंज्यूम हो रही है सब देख सकते हैं। ये मंथली एक चार्ट बनाएगा महीने में, और जितनी भी आपकी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हुई है सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से अब आप देखें करंट पावर जो वाट ये यूज़ कर रहा है 1425, और उधर भी आप अपने डिजिटल मीटर पर देख सकते हैं कि 1432, 41 ऐसे चल रहा है। ये भी 1425, ये बिल्कुल एक्यूरेट वर्क कर रहा है। वोल्टेज 214 वोल्टेज इसको मिल रहे हैं अभी फ़िलहाल। तो ये बिल्कुल एक्यूरेट वर्क करता है। ठीक है, ये मंथली आपका चार्ट भी इधर बना देगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं बआसानी कि कितने जो वाट हैं वो यूज़ किए हैं एसी ने महीने में। ठीक है गाइस, तो हमने डिफरेंस के लिए उधर डिजिटल मीटर भी लगाया है ताकि हम बिल्कुल देख सकें कि ये बिल्कुल वर्क करता है सही कि नहीं। तो ये अभी बिल्कुल सही वर्क कर रहा है।
नेक्स्ट हम बात करें तो ये पेंसिल का आइकॉन भी हमें शो हो रहा है, इस पर हम प्रेस करते हैं तो इसके और भी फीचर्स हमें देखने को मिलेंगे। यहाँ से अब आप इसको अलेक्सा पर कंट्रोल कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर करके गूगल असिस्टेंट से कनेक्ट कर सकते हैं और भी अदर जो ऐप्स हैं वो सब के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं और वॉइस के थ्रू इसको कंट्रोल कर सकते हैं जी। तो यहाँ जो है ना अब हमने इसको कॉन्फ़िगर कर लिया है, तो अभी हम अपने असिस्टेंट को गूगल असिस्टेंट को असिस्ट करेंगे तो ये एसी जो है ना ऑटोमेटिक ऑफ कर देगा। हे गूगल टर्न ऑफ एयर कंडीशनर। Okay, turning the air conditioner off. ये एसी ऑफ हो गया। हे गूगल टर्न ऑन एयर कंडीशनर। Turning on the air conditioner. ये एसी ऑन हो गया। तो ऐसे इसको आप गूगल असिस्टेंट, अलेक्सा, कोई भी आपके पास डिवाइस है तो उसके साथ बआसानी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये था हमारा प्लग, बहुत ही एक अच्छी प्रोडक्ट है। स्मार्टवेज ब्रांड की तरफ से ये बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट हमें देखने को आज मिली है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। प्रोडक्ट को खरीदने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।